Yes, so now today we shall see the metra medica of 5 drugs, A-BHMS. Last time we had referred to aphorism 221, wherein Hahnemann has described 5 remedies which are asorics, and in conditions in which there is an acute emergency and in condition in which there is stress, there are features of psychosis, that means delusions and hallucinations present. In those conditions, we are supposed to not give antisorics because it may cause aggravations, and we are supposed to give those acute drugs. And we have seen that these 5 remedies are not only applicable to mental diseases, but even applicable to physical diseases where the features of delusion, hallucination, etc. are present, like we find in these drugs. So now we shall like to study these drugs in detail so that we can use these drugs more confidently. Now, if you have to differentiate between 5 remedies, the work is very easy. If you have to differentiate between 100 remedies, then the work is difficult. But still, these 5 remedies are to be understood in such a way that we can use them with confidence. Now, aconite, we will study under these 6 heads: region, then modalities, then Herring's double bold symptoms. That is very important. Last time also we have referred to, followed that. Now we have added, we had mind also again from Vermulion, and then these features, region, modalities, generalities and particulars have been added this time. And we have added this again from Vermulion. All of you must be having Vermulion. If you don't have, purchase Vermulion. It is a modern boric. That is boric which is written so many years afterwards. So that is a helpful book. Now let us see one by one. In region, importances of mind, brain, nerves, heart, viscera, joints, and with asterisk, right side is written, that means more utility on right side. Though this right side and left side business is a very disputable business because it is not always applicable, but we should remember this feature if possible. So these are the areas on which aconite seat of action is there primarily. Then aggravations. Violent emotions means fright. Now fright and fear, the difference is that when there is a sudden fear, it is called fright. If you go more and more into the details of each and every emotion of fear, there are so many shades of fear that it is like colors. No, there are primarily 3 colors, and from among those colors there are multitude of colors which may go up to millions of colors with slight difference in shades. So are the human emotions. The human emotions are primarily to be remembered. So this is fright, then shock and vexation. Now all these vexation, mortification, anger, etc., etc., they are covered by one single word, and that is stress. Because normally the patient is under stress and the system of adrenaline is to control that. So stress and fright, shock and vexation, you can remember. Then chilled, we all know, north, east winds, that is the winds which come from Delhi side, Kashmir side. Here also that applies. It comes from northern side, the cold wave. When cold wave is there, then this is the medication. Noise, music, light, dentition, then aggravation in night. Lying on affected side, lying on painful side is never comfortable in an inflammation, acute inflammation. But there are inflammations where you are better by lying on affected side, so that can help you in selection of the remedy. If in inflammation, it is more on by lying on affected side, inflamed side, it is a common symptom, but still it is a symptom of aconite. Then rising in bed, that is if postural, there is a postural feeling, postural vertigo, etc. Then insofar as relief is concerned, we find there is improvement in open air repose. Repose means rest. Newton's first law of motion, law of inertia.
everything remains in its state unless and until external force is applied. So everybody normally would like to take rest. अगर ये दुनिया की झंझटें नहीं रहती तो अभी सुबह सुबह 6 बजे हम लोग यहाँ कहाँ आए रहते, अपने अपने बिस्तर पे आराम से सोए हुए रहते थे, संडे का दिन है. सो दैट देर इज अ फोर्स एंड दैट फोर्स इज अ डिजायर टू स्टडी. सो सिमिलरली रिपोज हियर द पेशेंट इज कंफर्टेबल एंड वार्म परस्पिरेशन. देन हियरिंग्स डबल बोल्ड सिम्टम्स वी फाइंड आई हैव अंडरलाइन डिलीरियम देन एक्सेसिव स्वेट देन इनटॉलरेबल पेन्स ड्राइव द पेशेंट रेस्टलेस. Moaning, lamentations. Moaning is found in Belladonna also. Then lamentations, dislikes to talk. Patient wants to be quiet. Then music is unbearable, makes her sad. Predicts the day of death. Itne itne baje is samay mar jaunga. Then that is that called presentiment of death. Has no affection for anybody. So then ailments from fright. So many fears, afraid in dark, etc., etc. Then ailments from vexation. Vexation means controlled, unexpressed anger. If it is suppressed, that is called vexation. Then in mind we see, this is summary, that extreme restlessness, then panic or terror. These are the attacks of phobia. Then presentiment of death. Then fear in crowd, in narrow places, anxious expression. These lines have been taken as it is from Vermeulen. You open a book of the book of Vermeulen and you will find this for ready reference anytime. With great nervous excitability, these are the people who want to avoid crowd. Then in general it is, we find exposure to dry cold wind, which is northeast wind. That is in US, in Germany, etc., etc. There is a lot of argument. बहुत बहस होती है कि भाई ये तो वहां प्रूव हुई थी मेट्रिया, ये डायरेक्शन ये थी वो थी. ऑल राइट, यहाँ प्रूव हुई थी, जो प्रूव हुई थी आपको अपने समझने का मतलब है. हमारे यहाँ भी नॉर्थ से विंड आती है, हमको मालूम है कि जब कश्मीर में बर्फ पड़ती है तो यहाँ ठंड हो जाती है. सो दिस इज द रेमेडी फॉर दैट टाइम. सडननेस एंड एक्यूटनेस एंड देन एक्यूट पेन्स आर लाइक एक्सट्रीम रेस्टलेसनेस एंड फियर. ये बहुत सारे लोग मेट्रामेडी का भी इतना डिस्कशन करते हैं, इतना डिस्कशन करते हैं कि मेरे को एक आई विल नॉट नेम, एक आदमी का किस्सा याद आ जाता है. वो किस्सा ये है कि वो आदमी गया रेलवे स्टेशन और वहां पे स्टेशन के इंक्वायरी में पूछने लगा कि अभी इधर बंबई जाने वाली ट्रेन कब आएगी, फिर हावड़ा तरफ जाने वाली कब आएगी, ये डायरेक्शन में जाने वाली कब आएगी, वो डायरेक्शन में जाने वाली कब आएगी. सो मेनी इंक्वायरीज वाज मेकिंग. तो उसने पूछा भी क्या बात क्या है. नहीं, बोले मेरे को लाइन क्रॉस करना है. आपको लाइन क्रॉस कर रहा है तो सिर्फ ये समझ लो कि कोई ट्रेन आएगी जाएगी तो नहीं. तो ये जो थियोरेटिकल डिस्कशन वाले लोग होते हैं, कई बार काम इतना सा रहता है कि भाई मेट्रामेडिका की ड्रग के डिटेल्स आपको समझने के, लेकिन उसके बारे में इतना ज्यादा डिस्कशन ऑलवेज रिमाइंड्स मी ऑफ दैट एग्जांपल. एनीवे, लेट अस टॉक ऑफ जनरलिटीज हियर. पार्ट फील नम, नमनेस है. फिर बाद में थर्स्ट है विथ हाई फीवर. Then intolerable pains which drive him crazy. Hahnemann has said in Organon itself that Aconite is not to be given to the patients who are restful and comfortable, because restlessness and irritability is a hallmark of this particular Aconite. Then inflammations anywhere and intense restlessness and fear. One more thing which is not written here, I would like to correct our misconception. कई बार लोग कहते हैं एकोनाइट की स्टेज अब चली गई, क्योंकि जैसे बीमारी हुई उसी समय एकोनाइट देना चाहिए. दिस इज नॉट करेक्ट. आई विल गिव यू एग्जांपल ऑफ ए फ्रेंड ऑफ माइन हु इज ए मेंबर ऑफ एसोसिएशन, वेरी एक्टिव मेंबर ऑफ एसोसिएशन. व्हाट हैपेंड वंस, ही हैड एट मिडनाइट, रादर इन द नाइट, ही हैड ए सीवियर पेन इन द चेस्ट फॉर विच ही वॉज टेकन टू हॉस्पिटल. ही वॉज एडमिटेड टू ए कार्डियोलॉजिस्ट प्लेस. Whole night he was there, and he virtually, Suhas knows it, he virtually had an sort of fear attack, as if it is a cardiac attack, but it was not cardiac attack. Night he was admitted, treatment was given, and he was discharged. But from that day onwards, he realized that there is a sudden discomfort, and many times in the evenings or night, he has got
he gets discomfort in the chest, suffocation feeling in the chest, and he was quite uncomfortable. He took many remedies and there was no result. Then he consulted me one of those days. I told him to take Aconite. He said, Aconite, the stage of Aconite is gone. I said, no, you take Aconite. He took Aconite, and after a few doses of Aconite, his symptom went away. Now, this fear of that night where he encountered death virtually, being among in the ICU among heart patients, sends a feeling of that. So, this stage of Aconite is never over. If the symptoms are there, it will work. Now, let us go ahead. Particular symptoms are: the face is red hot and flushed, becomes deathly pale, then coryza, etc. The respiratory symptoms are there. First stage of bronchitis, facial neuralgia, and retention of urine. These are all particulars which you all are well aware of. Then, after Aconite, we go to Belladonna. Dry coryza, sir? Dry coryza matlab jisme naak nahi beh raha hai. और उसके साथ आपको इरिटेशन हो रहा, नाक चोक हो गया, दैट इज ड्राई केस, जिसमें सिक्रीशंस नहीं है. अब वो तो टर्मिनोलॉजी ऐसी है, कॉमन सेंस टर्मिनोलॉजी है कि सर्दी है लेकिन नाक नहीं बह रही है, नाक चोक है, स्टफ्ड कोराइजा. देन बेलाडोना, दीज सेम हेडिंग्स, रीजन इज नर्व सेंटर्स, ब्लड वेसल्स, इट हैज गॉट टू डू विथ इन्फ्लेमेशन and mucous membranes of eyes, mouth and throat, and affects right side. If you remember these five headings, I think you remember the area of Belladonna, which we are all well versed with, because Belladonna from student life, from first year we have studied. Now, this study is not to make you remember, but to forget something. That is, extra is to be forgotten. It is said forgetting is the key to memory. Those who cannot forget cannot memorize. So, Joshi is very happy. So, forgetting what is not important. But if you forget what is important, then you are for a soup. So, forgetting is to be automatically correlated with remembering. Let us go ahead. Modalities here. Heat of sun when heated, afternoon, 3 p.m. Remember, 3 p.m. Three drugs must immediately come to your mind. One is Belladonna, second is Apis, and third is Chuja. There are many remedies. But in the brain, you have got many friends, no? But when in need, you remember two, three friends or even one friend for that matter. So similarly, rest of it can be seen by referring in the books. But here there should be storage of that thing. So that is afternoon. Then drafts on head, haircut, after taking cold, check, sweat, light, noise, jar. Now these are external impressions, including touch and motion. This is external impressions, in one word. Then, drafts or jarring, jhatka. Jhatka bardasht nahi hota, main hilunga nahi. Hilungi nahi, mere ko auto nahi chalta. Auto mein jaane se hota. Berberis mein bhi hai symptom. Then hanging down, company, cold wind, uncovering the head, summer, lying on painful side. Now here lying on painful side is very uncomfortable. Bryonia mein ulta hai. Lying on painful side gives relief. Looking at bright shining objects. Aankh mein kya hai? Photophobia hai. Ab iske saath bright object ke upar ye takleef hoti hai. Uska aap pathological application karke conditions nikaloge. Kis mein hota hai? Iske saath saath aapko ye sochna hai condition kis mein hoti hai. जहां किस में होती है तो वहां CMK आपका काम आएगा. यू विल बी एबल टू कोरिलेट. देन आफ्टर मिडनाइट, बेंडिंग हेड फॉरवर्ड, दैट इज स्टूपिंग. बेलाडोना पेशेंट को स्टूपिंग बिल्कुल नहीं चलता, क्योंकि प्लेथोरा है, सर में ऑलरेडी ब्लड है, सामने झुकने से और ब्लड आता है. वो आप उसका एनालिसिस करिए. लाइट कवरिंग से अच्छा लगता है, बेंडिंग बैकवर्ड से अच्छा लगता है, जो कि डायस्कोरिया में भी है. Colocynth में bending forward, लेकिन वो particular conditions का हो गया, particulars का हो गया. Then dark room, standing or sitting erect and warm room. Then hearing double bold में most important is imagination, that is hallucinations. भूत दिखा मेरे को. अभी जो भूत देखने वाले लोग हैं,
तो भूत देखने वाले जो लोग हैं, ये अगर कोई बीमारी से रिलेटेड हैं, अब कोई कोई प्रोफेशनल रहते हैं जिनको भूत दिखते हैं और पैसे वसूल करने के लिए तुमको भी दिखा देते और फिर वो तुम्हारा भूत भगा भी देते हैं, वो डिस्प्यूटेबल इशू है। क्या मतलब देखते होंगे? नहीं नहीं, ये पहली बात ये है कि हेल्यूसिनेशन है। हेल्यूसिनेशन का मतलब ये है कि जैसे आप की कोई मशीन है, वो स्विच चालू किए बिना चालू हो रही है। यहाँ लाइट आपकी स्विच अगर खराब है तो आपने बत्ती नहीं जलाई फिर भी बत्ती जल जाती है। तो उसी तरीके से हमारे कुछ एक्सेस न्यूरोट्रांसमीटर सीक्रेट होते हैं, जिसके वजह से हमको जो चीज नहीं है वो भी दिख जाती है। आप जो भी चीज देखते हैं उसके दो कॉम्पोनेंट है, एक बाहर ऑब्जेक्ट है, दूसरा आपके पास अंदर रिसेप्टर है। अगर आपके पास रिसेप्टर नहीं है तो बाहर की चीज आप नहीं देख सकते। ऐसा कहा जाता है कि माइंड कैनॉट आईज कैनॉट सी व्हाट द माइंड डज नॉट नो। मतलब एपरेटस आपके पास होता है। अब वो एपरेटस काय का होता है? विजुअल होता है, ऑल्फैक्टरी होता है, ऑडिटरी होता है, टेक्चुअल होता है। पांच सेंसेस हैं जिन पांचों सेंसेस के रिसेप्टर्स होते हैं और पांचों के हेल्यूसिनेशंस होते हैं। या ऑब्जेक्ट के बिना आप देख रहे हो, आपके सामने कोई चीज नहीं है लेकिन आपको दिख रहा है आपकी मदर दिख रही है जिसकी डेथ कई साल पहले हो गई। अब वो कहां से दिख रही? आपको क्लास का एक लेक्चर सुन रहा है जिसमें आपको कम मार्क्स मिले थे, ज्यादा मार्क्स वाला नहीं दिखा अब वो कहां से दिख रहा है? सो दिस इज कॉल्ड हेल्यूसिनेशन। एंड दिस हेल्यूसिनेशन हमको ये याद रखना है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके आधार की प्रेस्क्राइबिंग आपकी फेल नहीं होगी। अगर वो हेल्यूसिनेशन बीमारी से रिलेटेड है तो किसी की आदत ही है ऐसी कल्पना करने की। इमेजिनेशन इज नॉट हेल्यूसिनेशन, रिमेम्बर। अगर इमेजिनेशन हेल्यूसिनेशन होता तो छोटे बच्चे कभी आगे तरक्की नहीं कर सकते थे। छोटा बच्चा आता है, माँ लोग जानती है, बाप लोग नहीं जानते इस बात को। माँ जानती है कि छोटा बच्चा जो है सबसे पहले वो इमेजिनेशन करता है, कन्फेबुलेशन करता है और कुछ भी बताते रहता है। मैं वहां गया था, वहां मेरे को ये मिला, वहां मेरे को वो मिला। जो नहीं जानती है मदर, वो उसको डांटती है, फटकारती है, पीटती है कि तू झूठ बोल रहा है। वो झूठ नहीं बोल रहा, वो इमेजिन कर रहा है। क्योंकि इमेजिनेशन हम सब ने किया है, इमेजिनेशन व्हेन वी वर चिल्ड्रन ऑल ऑफ अस हैव इमेजिन्ड। तो वो इमेजरीज, उसको कहते हैं इमेजरीज, वो एक नॉर्मल है, डे ड्रीमिंग। नाउ डे ड्रीमिंग में क्या है? बिना कोई चीज के आप देख रहे हैं। तो हेल्यूसिनेशन और इन सब नॉर्मल फिनोमिना को हमको डिफरेंशिएट करना है। जो हमेशा से है उसके आधार पे आप दवा नहीं दे सकते, क्योंकि उसका नेचर, उसका स्वभाव है। जो नहीं था पहले, जैसे मैं हमेशा कहता हूं बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं, ओरिजिनली तो ये ऐसे नहीं थे लेकिन अब स्ट्रेस में ये इंसान ऐसा हो गया। तो हेल्यूसिनेशन जो इस प्रकार के हैं, घोस्ट, हिडियस फेसेस एंड इंसेक्ट, ये कौन से हो गए हेल्यूसिनेशन? विजुअल हेल्यूसिनेशन। देन फियर ऑफ इमेजिनरी थिंग्स, वॉन्ट्स टू रन अवे फ्रॉम देम, डिलीरियम, डिलीरियम फ्रॉम हीट एंड वायलेंट डिलीरियम। तो हेल्यूसिनेशन के साथ वन टू वन एसोसिएट कर लीजिए आप बेलाडोना को, और ये मेंटल केसेस में, स्किजोफ्रेनिया में भी ये हेल्यूसिनेशन आपको मिलता है। देन रेज, बहुत भयंकर गुस्सा, पागल हो जाता है, काटता है, थूकता है, मारता है, पीटता है। नाउ दिस, ये किस में मिलेगा? ये मिलेगा आपको स्किजोफ्रेनिया में। ये मिलता था आपको पहले फीवर के डिलीरियम में। जब हम फीवर, जिन दिनों जब हमने प्रैक्टिस किए थे शुरू, तो उस समय तो एंटीबायोटिक्स का इतना जमाना नहीं था। पेशेंट इलाज के लिए, फीवर के लिए आते थे, रुकते थे, डिलीरियम भी हमको मिलते थे। लेकिन आज आपको डिलीरियम प्रैक्टिकली रेयरली मिलते हैं। पर डिलीरियम को आप अप्लीकेशन उसका कहां कर सकते हैं? उसका कर सकते हैं साइकियाट्री में। तो डिजायर टू एस्केप और हाइड हरसेल्फ, जंपिंग आउट ऑफ बेड, रन अवे एंड हाइड, इंक्लिनेशन टू बाइट दोज अराउंड एंड मोर्निंग तो है इसमें। देन इंस्टेड ऑफ ईटिंग स्पून खा जाता है। देखो ये सिम्टम हेरिंग ने उस समय लिखी हुई है, उसका एप्लीकेशन हम कर रहे हैं। अब इसमें वर्ड बाय वर्ड इस पे हंसेगा जो, इसको क्रिटिसाइज जो करेगा वो, तो उसकी ना समझिए।
क्योंकि इसका इस्तेमाल आप कैसा करते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। इससे अच्छा डिस्क्रिप्शन, रिलायबल डिस्क्रिप्शन नहीं है। आज की मेट्रोमेडिका लिख डालते लोग, जिंदगी में एक पेशेंट का इलाज नहीं किया, मेट्रोमेडिका की 10 किताबें लिख दी। तो ऐसी किताबें जिसको पढ़ने में खुशी है, ठीक है, प्रैक्टिस का और डिस्क्रिप्शन का कोई संबंध नहीं, आप उसमें की काम की बातें ले सकते हैं। बट देन रिमेम्बर, हेयरिंग वॉज नॉट लाइक दैट। ये एक ग्रुप था कि जिसके आधार पे जिन्होंने सारी सिम्टम्स जो जो वेरीफाई हुई उसको लिखा है। पर मुश्किल ये है कि पुरानी लैंग्वेज है, इसको हमको समझना है। एवर्शन टू नॉइज एंड कंपनी, देन शी विल सिट एंड ब्रेक पिन्स इन टू पीसेस, टुकड़े टुकड़े कर जाती है, हाफ ए डे एट ए टाइम, मतलब आधा दिन भर यही काम करती रहती है, उसका मतलब ये है। सो देन माइंड की समरी है कि इंटेंस रिएक्शन, लाइवली एंड एंटरटेनिंग वेन वेल। ये लोग ऐसे हैं कि जब ठीक रहते हैं तो बहुत खुश मिजाज और एकदम किसी पार्टी में जान फूंक दें, ऐसे एक्स्ट्रोवर्ट्स हैं। लेकिन जब वो बीमार हो जाते हैं तो वायलेंट, और फिर छोड़ते नहीं किसी को, उससे डरता है कि भी क्या कर डालेंगे ये नेचर है इनका। वायलेंट मेंटल सिम्टम्स, उसके बाद में हेल्यूसिनेशंस इंपॉर्टेंट है, ये डिजायर टू स्ट्राइक बाइट, सडननेस और एक्साइटमेंट, फियर, फ्राइट। अब इस लाइट में आप देखो तो ये पांच फीचर्स को बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है याद रखने को। जनरलिटीज में आप देखेंगे कि रश ऑफ ब्लड टू हेड एंड फेस, हीट, डायलेटेड शाइनिंग प्यूपिल्स, देन सिम्टम्स अपियर एंड डिसअपियर सडनली, ये उसका नेचर है बेलाडोना का। ओवर एक्साइटेबिलिटी ऑफ स्पेशल सेंसेस, देन फर्दर वी सी ड्राइनेस ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन्स, देन डिजायर फॉर सावर थिंग्स, एक्साइटिंग थिंग्स, वेरेट्रम एल्बम में भी है, देन अफेक्टेड पार्ट्स बर्निंग हॉट टू टच, कंप्लेंट्स गो डाउन फ्रॉम हेड, फिर यहाँ का है टाइफाइड में, सप्यूरेशन में, स्लो डेवलपिंग कंडीशन में इट इज नॉट दैट मच यूजफुल। इसका मतलब ये नहीं कि अगर फीचर्स होंगे, हेल्यूसिनेशन मिलेगा तो आप नहीं दोगे। ऑर्गेजम ऑफ ब्लड, रश ऑफ ब्लड, देन आफ्टर दिस वी सी द पर्टिकुलर्स, जो कि सिंपल वे में हमने समराइज किया। एक तो थ्रॉबिंग है, पल्सेटिंग कैरोटिड्स है, और ये स्कारलेट फीवर स्किन की, एरिथीमा सोलारे मतलब सन, जिसको आप फोटोट्रॉपिक इन्फेक्शन, फोटोट्रॉपिक स्किन कहते हैं। सो दैट इज द सन रिएक्शन और एलर्जी जिसको कहते हैं, एंड सन स्ट्रोक। तो ये इसके बेसिक फीचर्स पर्टिकुलर्स में हम नोट करते हैं। सो दैट इज अबाउट बेलाडोना। देन वी गो टू अवर थर्ड ड्रग विच इज, हाँ नहीं, कोई पेशेंट बताता है कि सिर में खून चढ़ गया, ये पेशेंट की जबान है। रश ऑफ ब्लड टू हेड जो है ये पैथोलॉजिकल एनालिसिस नहीं है, ये पेशेंट ने डिस्क्राइब किया कि मेरे सिर में सिर भारी भारी लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि खून का दौरा सिर को चला गया है। तो ये कब होगा? हेडेक के टाइम हो सकता है, हेडेक जब थ्रॉबिंग होती है तो उसी से तो थ्रॉबिंग लगेगी ना, उसको सेंसेशन महसूस होती है। कोई भी एक्यूट कंडीशन होती है उसको ऐसा लगता है, कोई कहेगा मेरा सिर एकदम खाली हो गया है, नहीं तब कहाँ रश ऑफ ब्लड होगा, सिर खाली हो गया है तो इंटरप्रिटेशन उसको करना पड़ेगा। तो वहां पर हेड उसका एम्प्टी हो गया। देन हायोसाइमस वी सी, हायोसाइमस में माइंड, ब्रेन, नर्व्स, मसल्स, ब्लड एंड देन अगेन लेफ्ट साइड हियर। अब ये हायस, हाँ बोलो क्या नहीं है ना, तो माइंड में उसका भी है, क्योंकि ये दवाइयां सब माइंड पे ही काम कर रही है ना, माइंड तो इनका मेन लीजन, मेन रीजन है ही, उसने उसकी मोनोपोली तो नहीं है ना। देन वर्स इमोशंस, वही वाला फ्राइट यहां भी आया, फ्राइट, बिकॉज फ्राइट इज एन इंपॉर्टेंट फैक्टर, वो तो कई में होगा लेकिन पिक्चर अलग अलग हो जाएगा, राइट। देन टच, लाइंग, कोल्ड, स्लीप, beginning of menses, during menses, eating and drinking and rest. Then better is sitting up and better is stooping. यहाँ उल्टा हो गया बेलाडोना का, तो इसलिए आपको फीचर सिमिलर भी मिलेंगे, अपोजिट भी मिलेंगे। स्टूपिंग से इसको अच्छा लगता है, बेलाडोना को स्टूपिंग से तकलीफ ज्यादा हो जाती है। इनएबिलिटी टू थिंक, आंसर्स नो क्वेश्चंस,
कुछ बात का जवाब नहीं देता, डर लगता है अकेले रहने का, और पॉइजन, ये पॉइजन वाली फीलिंग जो यहाँ आ गई, ये आपने बेलाडोना में फीचर नहीं देखा है। डर लगता है मुझे जहर दे देंगे, मुझे जहर दे देंगे। बहुत पहले एक कम्युनिटी का सुना था कि अगर किसी को किसी से जाति दुश्मनी रहती थी उन कम्युनिटी वालों को, तो उनके साथ अपनी लड़की की शादी कर देते थे, फिर जब जवाई घर आता था तो उसको जहर देके मार डालते थे। क्रुएल्टी की इंतहा हुई, बे इंतहा, इतनी क्रुएल्टी। दिस इज मेथड। ह्यूमन माइंड जितना हेल्पिंग है ह्यूमन माइंड उतना ही टॉर्चरस है, एनिमल से भी ज्यादा ह्यूमन रिवेंजफुल है। एनिमल तो अगली पीढ़ी तक याद नहीं रखता ना, लेकिन हमको कितने सारे केसेस मालूम है जहां पीढ़ी दर पीढ़ी लोगों को कम्युनिटी वाइज याद है कि इसका इसके साथ ऐसा बदला लेना था, जैसे एज इफ लाइफ का वही पर्पस है। सो दैट इज ह्यूमन माइंड एंड वी आर टू हैंडल द ह्यूमन बींग्स। इसमें जनरलाइजेशन इज नॉट सो इजी, कुछ नहीं समझ सकते आप इसको, फिर भी बेस्ट पॉसिबल जो है उसमें हम देखते हैं कि पॉइजन वाली जो फीलिंग है। अब यहां क्या है, किसी को सच में पॉइजन देने वाले हैं, उसको प्लान पता चला है तो उसकी दवा नहीं होगी, लेकिन कोई पॉइजन देने वाला नहीं है, लेकिन इनके दिमाग में बात घुस गई है कि मुझे कोई पॉइजन देने वाला है, बिकॉज बेसिकली दिस हैज टू गॉट टू डू विद द सस्पिशियसनेस, बिट्रे, इंजोर, और इस वजह से वांट्स टू रन अवे। ऐसा लगता है कि उसको धोखा, रस्टॉक्स में बहुत सारी ड्रग्स में, लेकिन बहुत सारी ड्रग्स के फील्ड अलग अलग है, सिचुएशन अलग अलग है, तो इसीलिए कहते हैं हम एक सिम्टम के आधार पे तो हम देंगे नहीं, हम तो टोटलिटी के आधार पे देंगे। रस्टॉक्स में, एक्यूट कंडीशंस में आता है, लेकेसिस में आता है, एपीस में आता है, एक्यूट में ही देंगे। जैसे बहुत सारे डिप्रेशन के जो पेशेंट आते हैं महीनों महीनों बोलते रहते हैं यही चीज। आप देखिए पहले उसको, उसकी एक्यूट कंडीशन अगर आपके सामने है तो पहले आप उसको हैंडल करेंगे और उसके बाद आप उसका एंटीसोरिक ट्रीटमेंट या मायास्मेटिक ट्रीटमेंट देंगे, ये जनरल उसका फंडा है। बोलने से क्या फर्क पड़ता है, आप ऐसे चलते फिरते किसी के नेचर के लिए तो नहीं बोलते ना। पेशेंट आपके पास आता है जब पेशेंट फैमिली, उसके फैमिली के बोलने से भी कुछ नहीं होता। बहुत सारे लोग बोलते हैं हमारी जवाई की शराब छुड़ा दो, उसकी कोई दवाई नहीं होती, साइकेट्रिस्ट के पास रहती है, साइकेट्रिस्ट के पास ऐसी दवाई रहती है कि जो देने के बाद पेशेंट को इतना नौशिया वॉमिटिंग होता है कि हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ता है और एक बैड एक्सपीरियंस आ जाता है करके वो पीता नहीं, लेकिन कभी कभी इतना सीवियर हो जाता है कि उसमें बहुत परेशानी हो जाती है, तो साइकेट्रिस्ट के सुपरविजन में वो दवा दी जाती है। लेकिन होम्योपैथ के भी अगर उसकी नकल करने की कोशिश करे तो उसकी आधार पर उसको दवाई देगा, दवा काम नहीं करेगी जब तक पेशेंट खुद आके अपनी कंप्लेंट बतलाता नहीं, नंबर वन, या पेशेंट खुद आकर अपनी कंप्लेंट बता रहा है लेकिन उसकी बाकी सिम्टम्स, जैसा हैनीमैन ने कहा, टू बी कलेक्टेड फ्रॉम दोज अराउंड हिम, द नियर एंड डियर, तो वो एक्स्ट्रा सिम्टम देंगे तो उस आधार पे आप दे सकते हैं। और सिर्फ उस आधार पे दोगे तो काम ही नहीं करेगी ना, नहीं तो एक दूसरे को ही दवाइयां दे दे के सब लोग नेचर ही बदल डालेंगे ना। मेरे पास एक वो हेयर वाले रेडियस्थीसिया वाले थे, सीनियर डॉक्टर थे, आई विल नॉट टेक हिज नेम, तो वो हमेशा बताते थे कि डॉक्टर साहब वो ये दवाई आप ट्राई करिए, इसको क्या करना पड़ता है कि किस पेशेंट के हेयर में अगर आपने दवाई लगा दी तो वो पेशेंट ठीक हो जाता है। मतलब वो तो सर से बाल तोड़ कर दे दिया आपको, मतलब हाँ। तो मैंने देखा ये एक बार हुआ, दो बार हुआ, पीछा थे, तीसरी बार मैं खुद ही उनके पास गया, बोला सर जब से मेरी आपसे बात हुई तब से मेरे को कटिंग कराने का बड़ा डर लगता है। बोले क्यों? बोला मेरे को ऐसा लगता है कि जब वो बाल में दवा काम कर सकती है तो अगर मेरे बाल पे किसी ने जहर डाल दिया तो मुझे जहर भी पहुंच जाएगा, अगर उसमें से बाल में से दवा पहुंच सकती है तो जहर भी पहुंच सकता है। तो उसी तरीके से अगर मान लो किसी पेशेंट ने कोई भी दवाई किसी को बताया, अपनी सिम्टम डॉक्टर को बताया और दवाई देके उसको दे दिया, तो उसका क्या नेचर चेंज हो जाएगा? नहीं होगा। फरियादी को आना ही होगा अगर रिजल्ट चाहिए तो। लेकिन एक कंडीशन ऐसी है, बहुत एक्यूट कंडीशन, जहां हम थोड़ी हेल्प कर सकते हैं, एंड दैट इज स्किज़ोफ्रेनिया में, एलोपैथी में बहुत सारे ड्रग्स का ग्रुप ऐसा है कि जहां पेशेंट को पता नहीं रहता, इनसाइट नहीं है,
उसको इनसाइट नहीं है, होशो हवास नहीं है, वो तो आएगा नहीं आपके पास, उसको बिना बतलाए दवा उसके पानी में डाल के उसको खिलाई जाती है, हेलोपेरिडॉल वगैरह ड्रग्स हैं जो कि खिलाई जाती है उसको, और उसके बाद वो अलर्ट हो जाते हैं, उनको कॉन्शियसनेस आने लगती है, इनसाइट रिटर्न होने लगता है, और फिर वो डॉक्टर के पास जाने लायक हालत में बन जाता है। इसी तरीके से कभी कभी कोई एक्सट्रीम कंडीशंस में, जहां किसी आदमी या औरत के गुस्से के वजह से पूरे घर को परेशानी हो रही है, ऐसे में हमने देखा है कि कैमोमिला अगर दे दिया जाए पेशेंट के नॉलेज के बिना, तो उसमें थोड़ा फर्क पड़ता है, अगर आप उस नाते से पूछ रहे हैं तो। राइट, ये पूछ रहे हैं ना आप। जैसे डिप्रेशन का पेशेंट है तो हमेशा मतलब पॉसिबल होगा बोलते हैं मुझे कोई ध्यान देगा, और तो उसकी हिस्ट्री में नोट करिए ना उसको, मतलब तो ये जैसे बहुत दिनों से जल्दी रही तभी बेलाडोना दे सकते हैं ना। बेलाडोना तब दे सकते हैं कि जब उसको एक्यूट स्टेज चल रही है इस बात की तकलीफ है, तब बाद में नहीं। नहीं, बाद में आपको बेलाडोना में उतनी बेस्ट नहीं है ना, बेलाडोना में जड़ तक जाने की अगर ताकत होती तो फिर वो एंटीसोरिक हो गई रहती थी, इट इज नॉट एन एंटीसोरिक। ओके, पिकिंग एट बेड क्लोथ्स, कॉर्फोलॉजिया जो कि इसमें टाइफाइड में सिम्टम पाई जाती है, बहुत ज्यादा बात करना, देन नेकेड लाइंग इन बेड एंड प्रेटल्स, डिलीरियम, बिजनेस ऑफ इमेजिनरी रॉन्ग्स, प्रेटल्स अपनी अपने मुंह से, अपने मुंह मियां मिट्ठू, अपनी बहुत तारीफ करना, बढ़ाई मानना, अरे मैंने तो ऐसा लेक्चर दिया, मालूम ज्ञानी जेल सिंह आ गया सुनने के लिए फोन आया था, बोले मैं भी सुनूंगा। सो लाइक दैट यू नो, प्रैटलिंग अबाउट वन्स ओन सेल्फ, सिली स्माइलिंग लाफ्स एट एवरीथिंग, देन फुलिश लाफ्टर, देन कॉमिकल एलिनेशन ऑफ माइंड, चकल्लसबाजी, कोई भी बात में गंभीरता नहीं होना। ये देखो, जोक्स इज वेरी गुड, लेकिन सीरियसनेस इज ऑल्सो वेरी गुड, लेकिन इनअप्रोप्रिएट जगह जोक्स और इनअप्रोप्रिएट जगह सीरियसनेस इज अ साइन ऑफ साइकोसिस। जैसे एक फ्यूनरल है और उस फ्यूनरल में एक आदमी बड़े जोर से हंस देता है, कितनी बड़ी मेहरबानी है ऊपर वाले की कि मैं जिंदा हूँ नहीं, जिसको लेके आए वो तो मर गया बेचारा कितनी बड़ी मेहरबानी ऊपर वाले की कि हम सब लोग जिंदा हैं, और बड़ा जोक मार रहा है। नाउ दिस इज अ साइन ऑफ, रिमेम्बर, दिस इज अ साइन ऑफ हाइपोमेनिया। उसी तरीके से शादी चल रही है, वहां जोर जोर से रोने लग गया कि मालूम है एक दिन सबको मरना है, फिर भी शादी कर रहे फिर भी शादी कर रहे। सो दिस इज कॉल्ड ए कॉमिकल एलिनेशन ऑफ माइंड और सीरियस एलिनेशन ऑफ माइंड एट इन अप्रोप्रिएट प्लेसेस। देन कॉर्फोलॉजिया वही है, मटरिंग, बड़बड़ करना। देन इज वायलेंट, बीट्स पीपल, डिलीरियम, फिजिकल रेस्टलेसनेस, वाइल्ड, बिजी, कॉन्स्टेंट मटरिंग, टॉकिंग, यूजुअल एम्प्लॉयमेंट के बारे की बात करना, देन अटेंड टू बिजनेस और गो होम। उनको क्या रहता है कि इसमें आईएसएमएस में एक लाइन लिखी हुई है एलन्स की नोट में कि इंटेंस रेस्टलेसनेस ऑफ बिजनेस पीपल, जिसकी वजह से स्लीपलेसनेस हो जाती है, इंसोम्निया हो जाता है, क्योंकि दिन भर के काम धंधे के बारे के ही उसको थॉट्स आते रहते हैं। सो दैट इज what is symptom covered under this, attend to business or to go home. Jealousy is ki highlight hai, jaise suspicion hai, dusra hai jealousy. Lascivious mania, ab ye lasciviousness ko lekar ke western countries ke literature ko aap agar dekhenge to wo to itna horrible hai ki hamare yahan to those things are possibly not that free sex society, but aisa kehte hain ki nowadays there is a lot of change in the modern society. So anyway, whatever it is a lifestyle. Yahan lasciviousness yani excessive hai agar, so then that is a feature of hyoscyamus. Hyoscyamus is used for that. Mind mein hoga jealousy, suspicion, jisko paranoia ek aata hai, personality disorder, also psychosis. Then can be silent for hours, या बड़बड़ करता रहता है लगातार, दोनों एक्सट्रीम नेचर से, भयंकर गुस्सा है, डिसअपॉइंटमेंट इन लव है, सस्पिशन है, स्ट्रांग सेक्सुअल एलिमेंट है, देन
एंटिक्स ग्रीमेसेस, चेहरे में अजीब अजीब एक्शन बनाना, फेस के डिस्टॉर्शन करना, देन कॉन्स्टेंटली फंबल्स विथ हैंड, हाथों के मूवमेंट होते रहना, सेंसेशन ऑफ हीट इन ब्लड वेसल्स, चिली, मास्टरबेशन इन चिल्ड्रन. इसका एक नतीजा ये है कि जब वेन यू कम अक्रॉस चिल्ड्रन वेयर आफ्टर रिपीटेड एक्सप्लेनेशन बाय द मदर द चाइल्ड इज नॉट एबल टू कंट्रोल हिमसेल्फ एंड इज बिजी इन मास्टरबेशन. सो दिस इज अ फीचर ऑफ हायोसाइमस. एपिलेप्सी, देन ये वाली सिम्टम, स्लीपलेसनेस ऑफ इरिटेबल एक्साइटेबल पर्सन फ्रॉम बिजनेस एम्बरेसमेंट, ऑफन इमेजिनरी. सच में ऐसी बात नहीं, मेरे काम धंधे का शायद हो सकता है कि ऐसा नुकसान हो जाएगा, सोच सोच के वो परेशान है. काजी जी दुबले क्यों? शहर के अंधेरे से. तो सिमिलरली हियर द पेशेंट इज स्लीपलेस बिकॉज ही इज वरीड ऑफ इमेजिनरी एम्बरेसमेंट. देन आफ्टर जनरलिटीज फाइनली लेट अस गो टू पर्टिकुलर्स. ड्राई स्पैस्मोडिक कफ, ये कफ के लिए तो एक पेटेंट है कि आप देखिए हायोसाइमस का कफ ऐसा है कि रात को ऐसी खांसी आएगी कि उठ के बैठ जाना पड़ेगा और बैठने के बाद फिर वो खांसी किसी तरीके से खत्म होगी, दिन भर खांसी नहीं आएगी. सो ये एक्यूट में उस ढंग का है कफ का एप्लीकेशन. देन पैरालिसिस ऑफ ब्लैडर आफ्टर कन्फाइनमेंट, इनवॉलेंट्री स्टूल यूरिन, स्ट्राबिस्मस मीन्स मूवमेंट्स ऑफ दी that is nystagmus, sorry. Strabismus means squint. I'm sorry. Strabismus means squint. Or visual disturbances after prolonged fever. Fever ke baad ye jo symptoms reh jati hain. Then hardness of hearing as if stupefied, especially after apoplexy. Stramonium. Stramonium is a brother of belladonna. Let us see how. Brain, mind, same thing. Brain is more mind. Brain और mind का जहां तक है ये कई बार synonymous भी है. कई बार जब आप anatomical part की बात करते हैं तो we say brain. जब physiological component की बात करते हैं तो we say mind. Circulation, spinal nerves, then muscles and sexual organs. Now here in modalities, shining object, fright. Then after sleep, the patient normally is better after sleep. Here like lachesis, it is aggravated after sleep. Darkness से डर लगता है, अंधेरे का डर लगता है, dark cloudy days का डर लगता है, intemperance मतलब temperament lose करने का, गुस्से का, when alone, attempting to swallow especially liquids and being touched, that is sensitivity. ये हो गई इसकी वर्स वाली मॉडलिटीज. और बेटर वाली क्या, लाइट होना उसको. ये लोग हैं रात को बिना लाइट चालू रखे सो नहीं सकते, छोटे रूप में क्यों ना हो लाइट चालू होना, कंपनी होना, लाइट एंड कंपनी इज ए मस्ट. ये फियर है क्योंकि अंधेरा, अगर मान लो आप छोटे बच्चे में सबसे पहले कॉमनेस्ट फियर देखेंगे तो बच्चे को कॉमनेस्ट फियर दो चीज का लगता है, एवरी मदर नोज इट, दैट इज वन इज डार्कनेस एंड सेकेंड इज सडननेस. कोई भी चीज अगर सडनली आएगी तो द चाइल्ड विल बी अफ्रेड. एंड सिमिलरली कोई भी अगर डार्क चीज होगी तो चाइल्ड विल बी अफ्रेड. सो हियर वहां हम उससे प्राइमरी फियर से जोड़ सकते हैं. वार्मथ एंड कोल्ड वाटर अपोजिट चीज हो गई. अब आप बोलोगे कि अपोजिट चीज कैसे होगा, यस इट इज देयर, इट हैज गॉट बेटर बाय वार्मथ ऑल्सो एंड बेटर बाय कोल्ड वाटर ऑल्सो. अब रिपीटेड में यहां भी हेल्यूसिनेशन है, फियर एंड फ्राइट होता है हेल्यूसिनेशन की वजह से, डिलीरियम, लोकेसिटी, फ्यूरियसनेस, इतना वायलेंट है कि फ्यूरियस, कैनॉट कंट्रोल, सेक्सुअल एक्साइटमेंट है और जैसे कि पीछे कुत्ते लगे हुए हैं. अब वो चाहे कुत्ते लगे हुए हैं या चाहे जो भी कोई चीज लगी हुई है, पर्टिकुलरली किसी चीज का बे इंतहा डर होना, दैट इज फियर समबडी इज फॉलोइंग. मैनिया फॉर लाइट एंड कंपनी, इतना उसको मैनिया जैसा है कि लाइट तो होना ही होना, कंपनी तो होना ही होना, अकेला रह नहीं सकता, अंधेरे में रह नहीं सकता. Delirium tremens is the condition, शराब छोड़ने के बाद शराबियों का फीचर. देन लाफिंग, बहुत ज्यादा हंसते रहने की जो frivolousness, पागलपन का लक्षण, बिना मतलब के हंसते रहना. वायलेंस, देन रेज, वायलेंट एग्रेशन एंड सडननेस, दैट इज ए फीचर ऑफ माइंड. फियर्स में आप देखते हैं सारे फियर्स हैं, डार्कनेस, वाटर, वायलेंस, एनिमल्स, व्हेन अलोन, क्लोज प्लेसेस, टनल्स, और बाद में अवेक्स,
इन फियर और स्क्रीमिंग, रात को नींद में से चौंक के डर के उठना, सोमनेम्बुलिज्म का मतलब होता है पैरासोमनिया, जो स्लीप के साथ एसोसिएटेड फीचर्स रहते हैं, दे आर कॉल्ड पैरासोमनियास। जैसे इनसोमनिया होता है, तो पैरासोमनिया में क्या होता है, बेड वेटिंग इज पैरासोमनिया, स्लीप वॉकिंग इज पैरासोमनिया। तो ये सोमनेम्बुलिज्म इज नथिंग बट स्लीप वॉकिंग, उसको पता ही नहीं रहता क्या है। एलिमेंट्स फ्रॉम फ्राइट एंड डिजायर फॉर लाइट एंड कंपनी, ये माइंड के फीचर्स हो गए। जनरलिटीज में नाइट मेयर, नाइट टेरर, ये फाइनर क्लासिफिकेशन हैं, लेकिन बेसिकली बोलने की चीज ये कि रात को चौंक के डर के उठता है। आप उसका इंटरव्यू में एक घंटा तक के लगाइए कि कैसा चिल्लाता है, क्या चिल्लाता है। तो दोस टॉपिक्स आर वन थिंग, सडन चिल, एसी बंद करना। अच्छा, सो नहीं तो सो देन हियर दिस इज सिमिलर टू बेलाडोना एंड फीवर्स एंड फेब्राइल कंडीशंस बट रिमेनिंग लॉन्गर और विथ रेकरेंसेस। ट्रेमोनियम फीवर्स के बदले दूसरे जनरल इसमें ज्यादा यूज होती है, और ये जो इमोशनल स्टेट्स हैं दे कंटिन्यू, ये उनका ऑब्जर्वेशन है। दैट इज वर्मुलियन का डिसऑर्डरली ग्रेसफुल रिदमेटिक मोशंस, दैट इज ट्विचेस, टिक्स एटसेट्रा, पेनलेसनेस ऑफ कंप्लेंट्स नॉर्मली पेनफुल। ऐसी कंप्लेंट्स जिनमें नॉर्मली दर्द होता है, स्ट्रेमोनियम में यू फाइंड की पेन एलिमेंट इज एज इफ मिसिंग। इस आधार पे कई बार स्ट्रेमोनियम हैज डन वंडर्स। इंक्रीज्ड मैनियकल स्ट्रेंथ, पागल के माफिक ताकत बहुत ज्यादा आ जाती है। स्पैस्मोडिक अफेक्शंस, इसमें कन्वल्शन से लेके क्रैम्प से लेकर के जर्क्स और स्टैमरिंग, तो सारे मस्क्यूलर एक्शंस हैं। डर है, फ्राइट है, स्लीपलेसनेस इन डार्क रूम है, ये वही चीज घूम फिर के लिखी गई है जिसको आप समझ सकते हैं लाइट एंड कंपनी। देन रेड फेस और कलर रैपिडली चेंजिंग, ये पर्टिकुलर्स में, और सन का हेडेक। सो दिस टेक्स अस टू द लास्ट रेमेडी टुडे विच इज अ शॉर्ट वन एंड दैट इज मर्क्सॉल। नाउ मर्क्सॉल अपार्ट फ्रॉम बीइंग एन एंटीसिफिलिटिक रेमेडी इज ऑल्सो एन एक्यूट रेमेडी। वी हैव टू सी लाइक दिस इन द लाइट ऑफ एफोरिज्म 221। एंड हियर द रीजन इज ब्लड, म्यूकस मेम्ब्रेन्स, देन ग्लैंड, सारे ग्लैंड आ गए यहाँ। बक्कल आ गए जिसके अंदर सेलाइवरी, टॉन्सिल ग्लैंड, थ्रोट के ग्लैंड, लिम्फेटिक्स आ गए, म्यूकस ग्लैंड आ गए, लीवर और किडनी, ये सारे इसमें ग्लैंड की लिस्ट में लिख दिया है। फिर बाद में जेनिटल, सेलुलर टिश्यू, जो स्किन टिश्यू रहता है जिसमें इन्फ्लेमेशन होता है, सेलुलर इन्फ्लेमेशन, जॉइंट्स, बोन्स, स्किन, एंड देन लेफ्ट साइड इज मोर। अब इसमें आप देखिए वर्स में लंबी चौड़ी लिस्ट है, नाइट एंड नाइट एयर, स्वेटिंग, पसीने से मर्क्सॉल को ज्यादा तकलीफ होती है। दो ड्रग हमेशा याद रखिए कि जहां पर पसीना आने के बावजूद भी पेशेंट को आराम नहीं होता है, एंड दैट इज हिपरसल एंड मर्क्सॉल। मर्क्सॉल से तो बढ़ जाता है, हिपरसल से रिलीफ नहीं होता है। पसीने से आराम होना इज ए नॉर्मल फीचर, बट देर आर अदर्स जो जिनको ये पसीने से बिल्कुल आराम नहीं होता है, तकलीफ बढ़ जाती है, हीट बिल्कुल सहन नहीं होती, और सेंसिटिविटी की लिस्ट बहुत बड़ी है, ड्राफ्ट, हेड को चेंजिंग, देन क्लाउडी और कोल्ड डैम्प वेदर। मर्क्सॉल एक ऐसा पेशेंट है कि जो हमें याद दिलाता है कि चिली हॉट में दास्तान खत्म नहीं हो जाती। स्टूडेंट लाइफ में बड़ा अच्छा लगता था मेट रेमेडी का पढ़ते समय, पेशेंट का डायग्नोसिस कर लेंगे फर्स्ट ईयर में, समझते थे पूछ लेंगे चिली है कि हॉट है, दवाई अधिक कन्वर्ट हो जाएगी, फिर उसके बाद में कंपनी पसंद है कि कंपनी पसंद नहीं है, और ऐसे तीन सिम्टम पूछ ले, दवाई दे दिए, काम खत्म है। बट लाइफ इज नॉट सो सिंपल, चिली हॉट इज ऑल्सो नॉट सो सिंपल। ऑल पेशेंट्स को चिली हॉट जो है वो डिफरेंशिएशन इतना आसान नहीं है कि ठोक पीट के आपने उसको जैसा है बना दिए, या तो तू चिली है या हॉट है। भाई मैं नहीं हूं चिली या हॉट, व्हाट अबाउट दैट। तो टोटली देखो आप, पांच चीजें आती हैं। एक है कि जो ना चिली है ना हॉट है, यानी एक तो चिली है एक हॉट है। तीसरा ऐसा हो सकता है जिसको वर्स बाय हीट एंड कोल्ड दोनों है। चौथा ऐसा हो सकता है कि जिसको एक्सट्रीम हीट और एक्सट्रीम कोल्ड दोनों से ही कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। और पांचवा ऐसा है जो नॉर्मल है। तो नॉर्मल भी तो कोई होगा ना। जब हम कभी भी सोरा, सिफिलिस, साइकोसिस का जब डिफरेंशिएशन और डिस्कशन करते थे, तो हम ये सवाल पूछते थे कि भाई अगर वो नॉर्मल है तो बोले नहीं, नॉर्मल तो कोई होता ही नहीं।
या तो सोरिक होगा या सिफिलिटिक होगा और या साइकोटिक होगा। अब भाई अगर कुछ भी नहीं है तो क्या होगा? सेम थिंग अप्लाइज टू चिली हॉट। पांच क्लासिफिकेशन बता दिए। अब पांच क्लासिफिकेशन में याद रखने की चीज ये है कि सहज में जो फिर इसका सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन ये है कि जो सहज में आपको समझ में आता है, जैसे जिससे पूछा जो चिली है तो एक आध दो क्वेश्चन में आपको आसानी से कह देगा, जो आप पहचान जाओगे कि चिली है। और जो हॉट है वो एक दो क्वेश्चन में आराम से बता देगा कि वो क्या चिली है कि हॉट है। तीसरी वैरायटी ऐसी है कि जिसमें हीट और कोल्ड दोनों से तकलीफ होती, जिसका सरताज जो है मर्कसॉल है। और एक कैटेगरी है जिसमें एक्सट्रीम हीट से भी कुछ फर्क नहीं पड़ता, एक्सट्रीम कोल्ड से भी कुछ फर्क नहीं पड़ता, जिसको आप कह सकते हैं कि हिरण्यकश्यप, जिसको एक्सट्रीम हीट से भी फर्क नहीं पड़ता, एक्सट्रीम कोल्ड से भी फर्क नहीं पड़ता। सो दैट इज फ्लोरिक एसिड। फ्लोरिक एसिड इज द रेमेडी जिसको ना एक्सट्रीम हीट से फर्क पड़ता है ना एक्सट्रीम कोल्ड से फर्क पड़ता है। सो मेट्रामेडी का अगर आप उस ढंग से पढ़ेंगे तो यू विल बी एबल टू रिमेम्बर एंड यूटिलाइज दीज फीचर्स। सो हियर इट इज, यहाँ पे कोल्ड हीट एंड कोल्ड दोनों से एग्रवेशन लिखा है। अब ये इट इज नॉट ए मिस्टेक, दिस इज वॉट इज द फीचर ऑफ मर्कसॉल। देन वेट फीट, फायर लाइट, आर्टिफिशियल लाइट ड्यूरिंग स्टूल व्हाइल यूरिनेटिंग एंड ब्लोइंग द नोज, ये हो गए इसके फीचर्स। फिर बाद में मॉडरेट टेम्परेचर उसको अच्छा लगता है, दरमियाना मौसम होना, आराम रेस्ट होना, सुबह के टाइम अच्छा लगता है क्योंकि नाइट में एग्रवेशन होता है, एंड स्क्रैचिंग मीन्स इचिंग गिव्स कम्फर्ट। देन डबल बोल्ड में है वीक मेमोरी, बहुत सिंपल है, स्लो इन आंसरिंग क्वेश्चंस और हरिड एंड रैपिड टॉकिंग, ये है एक वाइवस का सिम्टम, एक है मर्कसॉल का सिम्टम। मर्कसॉल और मर्क वाइवस का अलग अलग यूज ज्यादा करने में कोई फर्क समझ में नहीं आता है, अथॉरिटीज ने बाद में फाइनली उसको क्लब कर दिया एक हेडिंग में। उसको याद रखिए, मर्क्यूरियस में इतना जरूर है कि कभी कभी उसके जो दूसरे सॉल्ट्स एंड कंपाउंड्स हैं वो कुछ स्पेसिफिक चीजों के लिए काम आते हैं, जैसे प्रोटो आयोडाइड और बिन आयोडाइड। सो प्रोटो आयोडाइड इज फॉर वन साइड एंड बिन आयोडाइड इज फॉर अनदर साइड, राइट एंड लेफ्ट की उसकी इन्वॉल्वमेंट के लिए है। मर्कोर है जैसे, दैट इज मोर सुटेबल फॉर ब्लड इन स्टूल अल्सरेटिव कोलाइटिस में, इस तरीके से उसकी कुछ मर्क्यूरियस सॉल्ट्स की कुछ स्पेशलिटी है। उसके छोड़ करके पूरा मर्क्यूरियस एक ग्रुप में ही पढ़ा जाता है, एंड मर्क्यूरियस इज प्रेस्क्राइब मीन्स मर्कसॉल, नॉर्मली जो हम यूज करते हैं मर्कसॉल है। तो हम वीक मेमोरी है, स्लो है आंसरिंग इन क्वेश्चंस एंड सिमिलरली हरिड इन एंड रैपिड टॉकिंग। इसको दूसरे रूप में डिस्क्राइब किया गया है कि इनडिस्टिंक्ट स्पीच, मुंह के मुंह में बोलता है, क्या बोलता है वो समझ में आता नहीं, केयरफुली मुंह के मुंह में कहता है। देन माइंड इनस्टेबिलिटी एट ऑल लेवल्स। अब इनस्टेबिलिटी एट ऑल लेवल्स, इसका इन्होंने ऐसा वर्म्यूलियन ने क्लासिफिकेशन किया है कि इन्होंने देखा एग्रवेशन में बहुत सारे एग्रवेशन में है लेकिन एम्यूलेशन में बहुत कम में पाया गया। इसका मतलब इस पेशेंट को तकलीफ ही तकलीफ ज्यादा है, आराम इसको होता नहीं है, तो ये अनस्टेबल है। हरिडनेस एंड स्लोनेस, एक्सट्रीमली क्लोज, बात नहीं करता है, मन के मन में अपनी बात रखता है। अब इसके आधार पे पूरे सिफिलिस मायाजम को बना देना और उसको डिस्क्राइब करके नेचर ही लोगों का बता देना, बना लेना कि जो बताते नहीं किसी को बात वो सिफिलिटिक्स हैं, इफ दिस इज टू बिग ए जनरलाइजेशन एंड इट डज नॉट सर्व एनी थेरापिटिक पर्पस। फियर कि पीछे से कोई हमला कर देगा, हर आदमी उसका दुश्मन है। लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस, ये साइलिशिया में भी पाया जाता है। साइलिशिया और मर्कसॉल एक दूसरे को फॉलो नहीं करते अच्छे से, और जो दवाइयां एक दूसरे को फॉलो नहीं करती, बहुत सारी बात ऐसी हैं कि वो एक दूसरे को सिमिलर रहती है। तो यहां पर हम नॉर्मली क्या करते हैं कि मर्क्यूरियस देने के बाद अगर आपको सिम्टम साइलिशिया की मिल रही है तो बीच में एक एंटीसोरिक दे दीजिए, सल्फर दे दीजिए, हिपरसल्फ दे दीजिए, और उसके बाद यू गो बैक टू द रेमेडी विच डज नॉट फॉलो। वेरी सेंसिटिव टू क्रिटिसिज्म एंड कंट्राडिक्शन, इनर कंफ्लिक्ट, एक तरफ है लॉ एंड ऑर्डर की डिजायर और दूसरी तरफ है वायलेंट इम्पल्सिस। देन जनरलिटीज में आप देखते हैं इनस्टेबिलिटी, इसका कारण उसने ये दिया है कि एग्रावेशन 55 सिम्टम में मिला उसको तो एमिलेशन 7 में मिला, तो दैट इज वाई दिस कंक्लूजन इज देयर कि देर इज इनस्टेबिलिटी। सेंसिटिव टू हीट एंड कोल्ड,
perspiration all over body without relief, कोई वाली symptom आ गई, sweat, oily, easy perspiration, swollen glands, then free secretions, colds travel upwards and attack eyes. Finally, the particulars, much saliva, रात को नींद में से टपकता है, जीभ उसकी मोटी सी है, then ulcerative colitis की main remedy है, stool की वो sensation जो नक्सोमी का और मर्कसॉल का classical differentiation है, एक में relief होता है, एक में नहीं होता, tenesmus constantly है, before stool, during stool, after stool, then changeable stool है, और nasal catarrh specially affecting the frontal sinuses. So that completes our session on materia medica. Instead of 30 minutes, we have covered 50 minutes. So because you have asked questions in between, I think there are no questions in the end now.